हाय डियर्स, ऑल आर वेलकम टू माय repair24h.com। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं कि फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन का ड्रेन मोटर को कैसे टेस्ट करें और कब डिसीजन लें कि इनको रिप्लेस कर देना चाहिए और कैसे रिप्लेस करते हैं। जब आपके फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में इस वॉश ड्रम के अंदर जब आप देखते हैं तो पानी भरे ही रहते हैं, ये पानी बिल्कुल ड्रेन नहीं होने आते हैं और वापस ऑन करके हम इनके स्पिन बटन को भी प्रेस करके और स्टार्ट भी कर देते हैं, लेकिन फिर भी पानी वॉशिंग मशीन के ड्रेन लाइन से पानी ड्रेन नहीं होते हैं। तो इस फॉल्ट का सॉल्यूशन है कि वॉशिंग मशीन को फ्लोर पर सुला दें। तो वॉशिंग मशीन को फ्लोर पर ले डाउन करें और आप इस वॉशिंग मशीन के इस ड्रेन मोटर पर ध्यान दें। अगर ये सिंक्रोनाइज मोटर ऑपरेट नहीं होते हैं तो इस ड्रेन मोटर के क्लच वायर जो आप करीब से देखेंगे तो ड्रेन मोटर से निकलने वाली क्लच वायर जो ड्रेन वॉल से कनेक्ट हो रही है, कि जब इस क्लच वायर को ड्रेन मोटर अपने अंदर खींचती है तो इस पानी ड्रेन होने वाले ड्रेन वॉल से कनेक्ट ये प्लास्टिक एंकर भी कुछ इस तरह से खींचते हैं। तो इस तरह से खींचे रहने से इनके वॉल खुल जाते हैं और पानी भी ड्रेन हो जाते हैं। और जब इसी ड्रेन मोटर आने वाली पावर सप्लाई जब ऑफ हो जाती है, यहाँ पे बोल्ट्स आने बंद हो जाते हैं, तो ये सिंक्रोनाइज ड्रेन असेंबली मोटर वर्क करना बंद कर देती है, जिससे इस मोटर से लगी हुई क्लच इस गियर बॉक्स के गियर चेंज होने वाले पार्ट को खींचना बंद कर देती है, जिससे इनके वॉल भी बंद हो जाते हैं। कि ड्रेन मोटर अगर अपने क्लच को खींचना बंद कर दे तो उसकी टेस्टिंग कैसे करेंगे। आप इस ड्रेन मोटर असेंबली के पावर सप्लाई क्लिप्स को यहाँ से निकालें और इनके दोनों पॉइंट्स पे चेक करें कि जब हम वॉशिंग मशीन के कंट्रोल पैनल पे पावर बटन को ऑन करके और स्पिनिंग मोड पे सेलेक्ट करके जब हम स्टार्ट बटन को दबाते हैं तो यहाँ पर इस कनेक्टर पर 220 बोल्ट्स, जिससे ये ड्रेन मोटर असेंबली ऑपरेट होते हैं। इस टर्मिनल पर बोल्ट्स को चेक करने के लिए हम किसी मल्टीमीटर बोल्ट टेस्टर का भी यूज कर सकते हैं, कि जब हम बोल्ट मीटर के इन दोनों टेस्टिंग पार्ट को लगा करके जब हम यहाँ पर चेक करेंगे तो हमारे बोल्ट मीटर के डिस्प्ले में अप्रोक्सीमेट सिंगल फेज पावर सप्लाई के आसपास यहाँ पर वोल्टेज मीटर में शो होने चाहिए, दिखने चाहिए। और इस ड्रेन मोटर की अगर आप टेस्टिंग करने जा रहे हैं तो इनके ये वाले पावर सप्लाई टर्मिनल पर न्यूट्रल और फेस पावर सप्लाई और पावर सप्लाई स्विच को ऑन करके देखें। अगर इनकी मोटर इस क्लच को अंदर की तरफ पुल नहीं करती है तो इसका मतलब है कि ये ड्रेन मोटर फॉल्टी हैं। और अगर ऐसे वाले ड्रेन मोटर हैं तो इनकी टेस्टिंग है कि इनके टर्मिनल पे इसमें 1, 2 और 3 टर्मिनल होते हैं, तो इनके टर्मिनल के राइट साइड वाले ये 2 टर्मिनल जिनके बीच में ऐसा डिवाइडर बना हुआ है, ये न्यूट्रल फेस की पावर सप्लाई होती है, जिसमें से किनारे वाले फेस होते हैं, और ये तीनों टर्मिनल के बीच वाला न्यूट्रल पावर सप्लाई टर्मिनल होता है। तो इनके बीच वाले और डिवाइडर के राइट साइड वाले दोनों टर्मिनल पे न्यूट्रल और फेस पावर सप्लाई इनको टच करके देखें। अगर इनके पुलर स्ट्रिप अंदर की तरफ पुल होते हैं तो इसका मतलब है कि ये ओके है, लेकिन इनके अंदर कुछ और भी प्रॉब्लम्स होते हैं। जब आप इस ड्रेन मोटर को खोल करके देखते हैं तो इनके पुलर को पुल करने वाले इंटरनल सिंक्रोनाइज गियर्स जिनके गियर्स अगर स्लिप करने लगेंगे तो ये सिंक्रोनाइज ड्रेन मोटर असेंबली इनके गियर स्लिप करने लगते हैं, जिससे ये काम करना बंद कर देते हैं। तो ध्यान रखें, जब भी इनको आप टेस्ट करें, न्यूट्रल फेस की पावर सप्लाई जब आप इनके टर्मिनल पर दे करके इनको टेस्ट करते हैं और पावर सप्लाई स्विच को ऑन, तो किसी प्लायर से आप इनको पकड़ें तो अगर ये अंदर की तरफ खींच ले जाते हैं तो इसका मतलब है ये ड्रेन मोटर वर्किंग है। तो इस तरह से ड्रेन मोटर को टेस्ट कर सकते हैं। और अगर आप इन्हें ओम्स मीटर से चेक करते हैं तो आप इनके फेस और न्यूट्रल वाले टर्मिनल पे सिर्फ इनके ओम्स को ही चेक कर सकते हैं। इनके ड्रेन वॉल और गियर बॉक्स का गियर एक्सचेंजर पार्ट को खींचने वाले ये ड्रेन मोटर असेंबली कुछ इस तरह के भी हो सकते हैं। आप इन्हें ध्यान से देखना, अगर इस टाइप के इसमें फिट हैं तो आपको ऐसे वाले लगाने हैं, या कि अगर कुछ इस तरह के हैं जैसे कि LG ब्रांड की वॉशिंग मशीन में ड्रेन वॉल पुलर, तो अगर ऐसे वाले अगर ड्रेन असेंबली यूज हुए हैं तो आपको इस तरह की ड्रेन मोटर असेंबली यूज करना होगा।
और या कि अगर इस ड्रेन मोटर की जगह पर बिल्कुल सेम टू सेम कुछ इस तरह की ड्रेन मोटर असेंबली अगर इसमें यूज हुए हैं तो आप ऐसे वाले ड्रेन मोटर असेंबली को इसमें यूज करें। तो इसको रिप्लेस करने का टिप्स है कि इस ड्रेन मोटर के इस वाले स्क्रू को किसी स्क्रू ड्राइवर से इनको खोलें और ये जब खुल जाएं तो इनके नीचे वाले स्क्रू को भी यहाँ से खोलें और जब इनके यहाँ वाले स्क्रू भी निकल जाएं तो आप इस ड्रेन मोटर को यहाँ से हटा लें और सिंक्रोनाइज मोटर के इस गियर से फंसे हुए ये क्लच वायर जो प्लास्टिक पुलर को फंसाए गए हैं इनको थोड़ा अंदर की तरफ पुल करते हुए इन्हें कुछ यहाँ से इस तरह से निकाल लें और आप इनकी जगह पर दूसरे वाले इस ड्रेन असेंबली के क्लच को सबसे पहले इन्हें कुछ इस तरह से फंसाएं और जब इनके क्लच इसमें फंस जाएं तो आप इनके स्क्रूज को इनके अंदर सेट करें और इनकी प्लास्टिक बॉडी के अंदर जहां पर ये फिट होते हैं इनको किसी स्क्रू ड्राइवर से इनको टाइट करें। नीचे वाले स्क्रू को भी लगा करके इनको टाइट कर दें और फिर इनके पीसीबी से आने वाले कनेक्टर को भी इनके अंदर प्रेस कर दें और अब इस वॉशिंग मशीन को सीधा करके पावर बटन को प्रेस करके डिस्प्ले ऑन करें और स्पिनिंग बटन को प्रेस करके स्पिनिंग सेलेक्ट करें और स्टार्ट कर दें और फिर आप देखेंगे कि इनके ड्रेन वॉल्व ऑटोमेटिक खुलने लगेंगे, क्लच खींचने लगेगा और इनके वॉश मोटर से चढ़ी हुई पुल्ली अब मोटर के रोटेट होते ही वॉशिंग मशीन के स्पिनर ड्रम रोटेट होने लगेंगे और पानी ड्रेन होने और नॉट स्पिनिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से ड्रेन मोटर को आप रिप्लेस कर सकते हैं और कुछ मॉडल कुछ ब्रांड के ड्रेन मोटर ऐसे होते हैं कि जो आपको स्टॉक में मिलते नहीं हैं। तो आप हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे कॉन्टैक्ट नंबर को फॉलो करके या कि हमारी वेबसाइट को फॉलो करके भी आप ड्रेन मोटर को ऑनलाइन मंगा सकते हैं। अगर हमारी सर्विस आपकी सिटी में अवेलेबल है तो हमारे मैकेनिक की भी हेल्प ले सकते हैं। होम अप्लायंसेस की रिपेयर सर्विस से क्वालिफाई होने के लिए हमारे इस रिपेयर 24H यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को एक्टिवेट करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करने की रिक्वेस्ट, प्लीज वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक गुड गाइडेंस वीडियो के साथ में नेक्स्ट वीडियो में।